किसी भी निर्दोष जीव प्राणी को तबाह करने की, उनको गुलाम बनाने की या फिर उनको अपने अधीन करने की या फिर उनको मांस के रूप में भक्षण करने की या फिर किसी और तरीकाओं से उनको इस्तेमाल करने की भूल कर भी कोशिश मत करना, नहीं तो बड़े पाप लग जावे, बड़े अपराधी कहलावे। पाप से बच के रहियो। किसी भी निर्दोष जीव प्राणी को तंग करना, उनको तबाह करना, उनको जबाह करना बड़े पाप हैं। और हाँ, पाप कभी भी क्षमा ना होवे बिना भुगते। किसी भी गंडू बड़े पोप जी की बातों से प्रभावित होकर उनके बहकावे में मत आना। पाप कभी भी क्षमा नहीं होती। जो भी भूल चूक में मानव से पाप हो लिया, अब तो उनको भुगतना ही पड़ेगा। बिना भुगते वो कट ना पावे। साफ करने के लिए यातना में लग जावे। बिना भुगते कोई चारा नहीं आगे बढ़ने की। तो ये जो बाइबल में लिखा हुआ है, लहू के द्वारा शुद्ध की जाती हैं और बिना लहू बहाए क्षमा नहीं होती हैं। बताओ, ये विद्या के खिलाफ है या नहीं? मानवता के खिलाफ है या नहीं? खुद विचार करके देख लीजिए। अधिक कुछ गुमराह करने की जरूरत नहीं है, समझने की है। अब भला कोई माता पिता ऐसा दुस्साहस करवे, अपने बाल बच्चों की रक्षा करना और दूसरे बाल बच्चों को तबाह करना, उनको मारना पीटना या फिर उनको जबाह करना, क्या ऐसा काला कृत्य कोई माता पिता कर सकता है? भाई, वो परमपिता परमेश्वर हैं। वो भला किसी जीव की हिंसा करने की आज्ञा क्यों कर देवे? परमपिता परमेश्वर की नजर में जितने भी जीव प्राणी हैं, जिसमें भी जीव हैं, वो तो पुत्रवत हैं। सबकी सब उनके पुत्र हैं। सभी जीव प्राणी पुत्र समान हैं। तो फिर भाई, परम पिता परमेश्वर क्यों कर किसी को आज्ञा देवे कि लहू के द्वारा शुद्ध की जाती हैं और बिना लहू बहाए क्षमा नहीं होती हैं? भाई साहब, अगर गौर करे, मंथन करे, तो परिणाम सामने आ जावे कि ऐसा दुस्साहस काला कृत्य ईश्वर का नहीं बल्कि मूसा जी का है। मूसा जी ने ही एक समय में बछड़ों और बकरों को मारकर खा लिया होगा और बाकी पूछी उनका लहू उन्हीं से रीति रिवाज, परंपरा, प्रथा वो बना लिया और परमपिता परमेश्वर के ऊपर थोप दिया कि ईश्वर ने ही तुम लोगों के लिए ये आज्ञा दी है कि उनके लहू के बिना शुद्ध ना होवे, पवित्र ना होवे, क्षमा ना होवे। किसी जीव की हिंसा कर और उनके लहू से शुद्ध मानना क्या पागलपन नहीं है? अगर उतना ही शौक है तो एक काम करो, अपने ही किसी परिवार के सदस्य को मारकर उनका लहू निकाल कर दिखा दो। मैं मान लूं
कि तुम में